इंसानों ने अपने फायदे के लिए किसी को नहीं बख्शा। एक ऐसा सुसाइडल मिशन साइंटिस्ट को भी पहले ही पता था कि कम चांस है इसके बचने के। नवंबर 3, 1947 को लाइका नाम की डॉग को स्पेसक्राफ्ट में डालकर स्पेस में भेजा गया। रवाना होने से पहले वो बहुत ज्यादा डरी हुई थी। इस स्पेसक्राफ्ट में बैठकर उसने अर्थ के चक्कर भी लगाए। इस मिशन पर यह जानना था कि अंतरिक्ष में किसी इंसान को भेजना सेफ है कि नहीं। दुख की बात यह है कि वो डॉग वापस जिंदा नहीं आ पाई। स्पेसक्राफ्ट के ओवरहीट होने की वजह से वो मर गई। आयुर्वेद के अंदर पानी से जुड़ी 6 जरूरी बातें बताई गई हैं। पानी बैठ के पियो क्योंकि उससे मसल्स और नर्वस सिस्टम रिलैक्स होंगी ज्यादा और खाना अच्छे से डाइजेस्ट होगा। एक साथ बहुत सारा पानी ना पिए। रूम टेम्परेचर वाटर पिए, गर्म पानी पिए। ठंडा पानी पीने से ब्लड सप्लाई शरीर में धीरे हो जाती है। सुबह उठते ही आपको 1 लीटर पानी पीना है। टॉक्सिन्स फ्लश होंगे और मेटाबॉलिज्म बूस्ट होगा। रात को कॉपर जग में पानी रखिए और आपको सुबह पीना है। वो उससे आपका बुढ़ापा लेट आएगा। एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज है, उसमें बाल झड़ने बंद हो जाएंगे, स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी क्योंकि मेलानिन हार्मोन प्रोडक्शन करता है वो। 1990 में 1 किलो सोने में मारुति 800 कार आती थी। 1995 में 1 किलो सोने में एस्कीम आती थी। 2005 में 1 किलो सोने में इनोवा आती थी। 2010 में 1 किलो सोने में फॉर्च्यूनर आती थी। 2020 में अभी 1 किलो सोने में BMW X1 आती है। एक दिन ऐसा भी आएगा जब 1 किलो सोने में प्राइवेट जेट आया करेगा। तो मेरे दोस्तों, महंगा फोन, गाड़ियां और कपड़े जो आप खरीदते हो ना महंगे महंगे, इन्हें खरीदने से अच्छा है सोने में इन्वेस्ट करिए। ये तो आधे रेट के हो जाते हो, सोना दुगने रेट का। किसान भाइयों ने सरकार से ये 6 मांगे रखी हैं और ये बिल्कुल जायज है। MSP से नीचे किसान की फसल को ना खरीदा जाए। अगर खरीदा जाएगा तो कानून में वो पनिशेबल होगा। किसान के साथ अगर मंडी या बाहर कहीं पे अन्याय होता है तो सिर्फ SDM कोर्ट तक सीमित नहीं होगा, सुप्रीम कोर्ट जाने का अधिकार होगा। अगर मंडी से बाहर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग वाले फसल को नहीं खरीदेंगे तो कौन खरीदेगा। 40 या 50% नहीं बेचना है फसल को, पूरा 100% बिकनी चाहिए। और आखिरी, जब तक देश में किसान की फसल है, जब तक बाहर से फसल को इंपोर्ट ना किया जाए। डिफरेंट वेज टू से आई लव यू, इन शब्दों का इस्तेमाल करिए आई लव यू बोलना है तो। I can't help falling in love with you. I am crazy about you. I am head over heels for you. You are my other half. You are my sunshine.